दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल आशु सेल्फी ब्लॉग्स में। और मैं आज आपको बताने वाला हूँ अपने साथ जो परेशानी मेरी हो रही है मोटो ब्लॉगिंग स्टार्ट करने में, उसको मैं आज आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। कुछ उसका सॉल्यूशंस भी है, मैं आपको बताने वाला हूँ। मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ जो मैंने हेलमेट अपना परचेज़ किया था, वो ये था स्टड्स का ड्रिफ्टर D2, जो इस तरह दिखता है। ये इसकी लुक्स है, ये ग्राफिक्स, ये पीछे इसका स्पॉइलर, और ये राइट हैंड साइड, लेफ्ट हैंड साइड, और ये इसका वाइज़र जो कि ऐसे ओपन हो जाता है। और एक इसमें है स्मोकी वाइज़र जो कि हम दोपहर में यूज़ कर सकते हैं, मतलब डे सन की लाइट से बचने के लिए। ये इसका यहाँ स्विच है, इसको हम ऊपर अप डाउन कर सकते हैं। एक सेकंड में अप, एक सेकंड में डाउन, अप डाउन अप डाउन। इसमें मुझे दिक्कत क्या आ रही है? दिक्कत मुझे ये आ रही है कि जो मैंने हेलमेट परचेज़ किया है वो है तो बिल्कुल बढ़िया, लेकिन दिक्कत ये है, अब आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, एक क्लियरली आपको दिख रहा होगा कि ये जो कपड़ा है, ये रहा, ये बहुत छोटा सा लगा हुआ है। ये इसको बड़ा लगाना है, यहाँ तक कवर करना है दोनों साइड से, इधर भी और इधर भी और यहाँ भी। ये पूरा ऐसे कवर होगा यहाँ तक का। इसकी वजह से मुझे ये दिक्कत आ रही है, जब मैं ब्लॉगिंग करता हूँ, शूट करता हूँ, जब मैं कुछ बात करता हूँ आपसे, तो उसमें मेरी आवाज़ रिकॉर्ड नहीं हो पाती, बहुत कम रिकॉर्ड हो पाती है, और बाहर की जो विंडोज़ होती है वो बहुत ज़्यादा आती है। तो उसको रिड्यूस करने के लिए मैं गया करोल बाग जाने के बाद मैंने वहाँ कहा कि भाई मुझे ऐसी दिक्कत आ रही है, कोई मुझे अच्छा सा जो माइक हो वो आप दे दीजिए। तो उन्होंने बताया कि भाई माइक आप कोई सा भी ले लो, दिक्कत आनी है। दिक्कत इसलिए आनी क्योंकि जो आपने हेलमेट परचेज़ किया हुआ है वो उसमें जो ना यहाँ पर ये कपड़ा बहुत कम लगा हुआ है। ये कपड़ा जब यहाँ तक होगा ना, जब आपकी चेन कवर हो जाएगी, तब आपकी जो नॉइज़ है वो बहुत बढ़िया रिकॉर्ड होगी, और विंड नॉइज़ जो होगी वो ख़त्म हो जाएगी, रिड्यूस हो जाएगी, बहुत ना के बराबर हो जाएगी। तो मैंने कहा तो इसका कुछ इलाज बताओ। फिर भाई हेलमेट दूसरा लेना पड़ेगा। मैं भाई अभी 4 दिन पहले तो हेलमेट लिया है, अब 4 दिन पहले हेलमेट लिया है, अब इसको ना तो रिटर्न कर सकता हूँ और ना ही दूसरा ले सकता हूँ। तो उन्होंने कहा कि फिर एक काम करो, इस हेलमेट में कोई एक कपड़ा लगा लो जिससे कि आवाज़ आपकी अच्छी हो जाए और बाहर की आवाज़ कम हो जाए, जो आप रिकॉर्ड अच्छा कर पाओ। और एक माइक दूसरा ले लो जो बेटर आवाज़ रिकॉर्ड कर सकता है। तो उन्होंने फिर मुझे बोया का माइक दिया, डबल माइक वाला, देख सकते हैं आप इसमें, अगर आपको दिख रहा हो तो। एक माइक देखिए यहाँ पर है, ये रहा, और दूसरा माइक है इधर, ये रहा। मेरे सामने टास्क ये था कि मैं कपड़ा लगाऊं तो लगाऊं कैसे। पहले तो वो कपड़ा मिलना, दूसरे फिर उसको लगाना, इसमें एक आप अपने आप में बहुत बड़ा टास्क हो जाता है। चलिए फिर उसका भी फिर मैंने सॉल्यूशन निकाला, अपने दोस्तों से डिस्कस किया, तो उन्होंने कहा कि भाई कुछ ऐसा कर ले, कुछ वैसा कर ले, इनमें एल्फी वगैरह लगा ले, फेविक्विक लगा ले, फेविकोल लगा ले, या सिलोशन जो आता है सॉल्वेंट वो लगा ले। तो मैंने कहा यार अगर ऐसा करेंगे तो अपना हेलमेट जो है वो ख़राब हो जाएगा, उसकी लुक बिगड़ जाएगी। अगर बाई चांस हमें ये काम नहीं करता या कुछ और हमें चेंज करना है इसमें, तो वो काम ही नहीं कर पाएगा। इसलिए अगर हम उसको अगर हटाते हैं तो फिर निशान दिखते हैं, उसके मार्क्स दिखते हैं। तो फिर मैंने मम्मी से डिस्कस करा, मम्मी ऐसे ऐसे प्रॉब्लम आ रही है। उन्होंने बताया कि बेटा ज़्यादा कुछ नहीं करना, जैसा आपने इसमें कपड़ा देखा है, ये जो लगा हुआ है, इसी टाइप का कोई एक कपड़ा लिया, उसको एडजस्ट करके देखते हैं फिर कैसे लगाना है कैसे नहीं लगाना। अपनी तरफ कपड़े की थोड़ी सी मार्केट है, तो वहाँ से फिर मैंने कपड़ा जैसा इसमें लगा हुआ था सेम वैसा ही मैंने ये परचेज़ कर लिया। ये देखिए सेम कपड़ा है बिल्कुल। अब इसके बाद में फिर मैंने इसको लगाने का जुगाड़ सोचा, जो मैंने मम्मी से डिस्कस किया था। मम्मी ने बताया मेरे को ये चिट ले ले, ये लगाने वाली, चिपकाने वाली आपस में, एक को हेलमेट पे ग्लू गम की मदद से चिपका ले, और दूसरे को स्टिच कर ले मशीन से कपड़े पे। ये आपस में तेरे को चिपकाने में आसानी देगी। चिट लगाने के बाद अपने को एक काम और करना था, क्योंकि जो कपड़ा हम लेके आए थे उसको कवर भी करना था बॉर्डर से, तो मैंने एक मार्केट से बॉर्डर और परचेज़ किया। अब इसका काम क्या होगा? इसका काम ये होगा कि मैं इसको ऐसे फोल्ड करके स्टिच कर लूँगा कपड़े को, जिससे कि मेरे बॉर्डर भी बन जाए और कोई शो ना बिगड़े, कपड़े की भी ना हेलमेट की भी।
तो चलिए इसको लगाने का प्रोसेस शुरू करते हैं थोड़ी बहुत इसमें अपने दिमाग की कारीगरी। चौक से यहाँ लगाते हैं निशान। कितना आपको कपड़ा चाहिए, कैसा चाहिए, वो अपना आप पे कट करते हैं हम। पहले इसको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं। 1 hour later. काफ़ी देर की मेहनत के बाद ये पार्ट मेरा तैयार हो चुका है। अभी खाली टेम्परेली मैंने ये सुई धागे से ही स्टिच करा है। ये सुई इसी से मैंने ये स्टिच करा है। और अब मैं इसको इस पर रख कर देखता हूँ हेलमेट पर कैसा बैठेगा ये। तो गाइस देख सकते हैं आप, फिलहाल ये बिल्कुल परफेक्ट है, ठीक है। और अब इसको रखते हैं साइड में। और अब काम है इस वाले स्ट्रिप का। इस वाले स्ट्रिप को मैं ग्लू गम की मदद से यहाँ ऐसे इसको चिपकाऊंगा यहाँ तक। फिर यहाँ से ये सेपरेट पार्ट कर दूंगा बिल्कुल अलग। फिर यहाँ से इधर इतना ये ऐसे इसको यहाँ लेकर जाऊंगा। फिर इसके ऊपर ये अपना पार्ट ऐसे ये चिपक जाएगा। दोस्तों देख सकते हैं आप कि मैंने यहाँ पे ये चिटिये लगा दिए। एक साइड लग गई, एक साइड लग गई। एक थोड़ा सा पीस मुझे यहाँ और लगाना है जिससे कि ये वाला पार्ट भी यहाँ पर चिपक जाए, यहाँ से हवा ना आए। और ये थोड़ी सी ये भी गम दिख रही है, इसको भी ब्लेड की मदद से साफ़ करते हैं। जितने भी पार्ट है ये सारा क्लीन करके फिर इसको ऊपर फिर हम इसको परफेक्टली स्टिच करवा कर मशीन से फिर इसको लगाएंगे। तो दोस्तों देख सकते हैं आप, मैंने यहाँ पर भी ये पार्ट फिक्स कर दिया है। अब इसको चिपका कर देखते हैं इस पर। ये फिक्स हो गया गाइस। मेहनत रंग लेकर आई, काफ़ी देर की मेहनत थी। इसको ऐसे भी चिपका सकते हैं और जब पहनना होगा तब इसको हम रिमूव करके पहन के फिर दोबारा लगा सकते हैं। तो ये यहाँ भी साइडों से खुल रहा है, कोई नहीं। ये लो, ये भी फिक्स हो गया। ये साइड से खुल रहा था, ये इसको दबाएंगे तो ये भी फिक्स हो चुका। तो दोस्तों अपना हेलमेट रेडी है। कैसे लगी आपको वीडियो? अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। जो भी वीडियो में कमी लगी उसको आप कमेंट करके बता सकते हैं मेरे को। और इस वीडियो को बनाने का मेरा मेन पर्पस सिर्फ यही था कि जो मिस्टेक्स मेरे से हो रही हैं वो शायद वो आपसे ना हो, इन फ्यूचर आपको कोई दिक्कत ना आए, ठीक है। और बने रहिए आशु सैफी ब्लॉग्स में। मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टाटा, गुड बाय।